नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है CRS में। आज हम आपको मिलवाने वाले हैं एक बहुत ही चमत्कारी पौधे से। आज हम आपको बनाकर दिखाएंगे एक हर्बल टी जिसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। सो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारे नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचें। ये है पारिजात का पौधा, इसको हार श्रृंगार भी बोलते हैं। ये पौधा बहुत ही लाभदायक है। ये देखिए, ये होती हैं हार श्रृंगार की पत्तियाँ। हमें पत्तियों का ही इस्तेमाल करना है, यहाँ पर हम फूलों का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसकी पत्तियाँ गुणों से भरपूर हैं और ऐसे ऐसे इनके फ़ायदे हैं कि सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। आज जो हर्बल टी हम आपको बनाकर दिखाएंगे उसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। ये हैं तुलसी के पत्ते। तुलसी से आप सभी परिचित हैं, कोई नया पौधा नहीं है, लेकिन हाँ, हार श्रृंगार का पौधा भी आपको अपने घर में ज़रूर लगाना चाहिए। तो तुलसी के भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, वो भी आप सब जानते हैं। ये है अदरक, जिंजर, इसके भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, वो भी आप सब जानते हैं। अब हमने क्या करना है, हर्बल टी बनाने के लिए एक पैन ले लिया है, उसमें हमने 2 कप भर के पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। अब इस टी को बनाने के लिए हमने हार श्रृंगार के 2 पत्ते लिए हैं और 8 पत्ते लिए हैं तुलसी के। इनको अच्छे से धो लिया है और धो के हमने पानी में डाल दिया है। आप चाहें तो इन पत्तों की चटनी बनाकर भी पानी में डालकर पका सकते हैं। थोड़ा सा हमने अदरक का टुकड़ा लिया है, उसको हमें यहाँ ग्रेट करके डालना है। जब भी आप ये चाय बनानी शुरू करें तो शुरू में पहले दिन आप हार श्रृंगार के 2 ही पत्तों से चाय बनाएं, दूसरे दिन 3 से, तीसरे दिन 4 पत्तों से, ऐसे करते करते आप 7 पत्तों पे आ जाएं। 7 पत्तों पे आने के बाद फिर आपको इसे रेगुलर 7 पत्ते ही पकाकर पीने हैं। 7 पत्ते हार श्रृंगार के, 8 पत्ते तुलसी के, थोड़ा सा अदरक, इसी तरह से आपको रेगुलर पीना है। अब ये पानी हमें इतना पकाना है कि ये पकते पकते आधा रह जाए। जब ये पानी आधा हो जाएगा तो इसका कलर भी बहुत सुंदर आ जाएगा। हमें इसको ऐसे ही पकाना है। अब हम गैस की फ्लेम, जैसे ही इसमें उबाल आता है, गैस की फ्लेम बिल्कुल धीमी कर दीजिए और ढक दीजिए। ढककर इसको पकाएंगे लगभग जब तक ये पानी आधा हो जाए। तो दोस्तों, मैं बता रही थी इसके बेनिफिट्स के बारे में। ये हमारे पुराने से पुराने दर्द को भी दूर कर देता है। जैसे हमारे जोड़ों के दर्द हो गए, मसल्स पेन हो गए हैं, ये कितना भी पुराना दर्द हो, अगर इसको रेगुलर यूज़ किया जाए तो उससे वो दर्द हमारे दूर हो जाते हैं। ये देखिए, ये पानी पक चुका है, कितना सुंदर इसका कलर आया है हमारी हर्बल टी का। और अब इस पानी को हमें छान लेना है कप में। गैस को बंद कर देंगे। देखिए कितनी बढ़िया, कितनी सुंदर चाय बनी है हमारी। इस चाय के बहुत सारे गुण हैं। इस चाय से पुराना बिगड़ा हुआ बुखार ठीक हो सकता है। यहाँ हम इसे टेस्ट के लिए इसमें 1 टीस्पून शहद मिला रहे हैं। आप चाहें ना मिलाएं, बिना शहद के भी पी सकते हैं। आप चाहें ½ टीस्पून मिला लीजिए और चाहें तो छोटा सा गुड़ का टुकड़ा मिला सकते हैं। जिस तरह आप चाहें उस तरह पी सकते हैं। बहुत ही बेनिफिट देने वाली चाय है। हर तरह के बुखार में काम आती है। खांसी जुकाम नज़ला बिगड़ जाए उसमें आप ये चाय पीजिए, दोनों टाइम बनाकर। सुबह खाली पेट पीजिए, शाम को जब चाय का टाइम होता है उसके बदले में आप ये वाली चाय पी लीजिए। अगर किसी भी तरह का दर्द है शरीर में, आपके जोड़ों में दर्द है, मसल्स पेन है, कितना भी पुराना गाउट्स है आपको, आर्थराइटिस है, सब में ये चाय बहुत ही फ़ायदा देने वाली है। इस चाय के और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे कि अगर आपको पेशाब से संबंधित कोई परेशानी है, खुलकर पेशाब नहीं होता है या बहुत ही ज़्यादा बूंद बूंद करके होता है, जलन होती है, तो भी आप इस चाय को रेगुलर पीजिए। इस चाय से बहुत फ़ायदा मिलेगा। अगर बॉडी में स्वेलिंग है तो स्वेलिंग को भी दूर करेगी। सो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये हर्बल टी पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।